हेलो एंड नमस्कार दोस्तों। तो आज की इम्पोर्टेंट वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर खांसी से आप भी परेशान हैं तो कौन से 4 घरेलू उपचार करने से आपको आपकी खांसी की प्रॉब्लम से बहुत ही आसानी से छुटकारा मिल जाएगा। तो लंबे समय से अगर आपको कफ हो रही है तो आपको सिर्फ ये 4 घरेलू उपाय को फॉलो करना है। हफ्ते भर में गले की खिचखिच हो जाएगी दूर। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर करें और ऐसे इंपॉर्टेंट वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दें। तो अतिरिक्त कफ से छुटकारा पाने के लिए अधिक इलायची, प्याज, अनानास, अदरक, लहसुन और मिर्च डालें जैसी चीज़ों का खान पान में सेवन करें। इससे बलगम पतला हो जाता है। वहीं इस दौरान सेहतमंद चीज़ों को खाने का प्रयास करें। तो आज की वीडियो की खास बात क्या है, आपको क्या क्या घरेलू उपाय करने हैं। पहला है शहद और अदरक का प्रयोग करें। दूसरा है नमक पानी से गरारे करें। तीसरा है गले की खांसी के लिए घरेलू उपचार बहुत ही बेस्ट माने गए हैं। तो भले ही एक नियमित सर्दी और खांसी हानिकारक नहीं है, लेकिन वो अगर कफ और बलगम में बदल जाती है तो वह गंभीर बीमारियों का रूप ले सकती है। इसलिए गले में कफ या बलगम को जमा नहीं होने देना चाहिए, क्योंकि निमोनिया, तपेदिक फेफड़ों का कैंसर, ब्रोंकियोआइटिस और ब्रोंकाइटिस जैसे रोग पैदा हो सकते हैं। ऐसे में हम यहाँ पर कुछ घरेलू उपचार लेकर आए हैं जिनके सेवन से आप सर्दी खांसी को ठीक कर सकेंगे और गले में कफ भी नहीं जमा होगी। तो सबसे पहले है कफ की मात्रा को कम करने के लिए भाप लेनी चाहिए, गुनगुना पानी पीना चाहिए और एक्सपेक्टोरेंट्स का इस्तेमाल करना चाहिए ताकि अत्यधिक कफ निकल जाए और फेफड़ों में जमा होने से उसे निजात मिल सके। खूब पानी पीना चाहिए क्योंकि यह आपके गले की बलगम को पतला करने में मदद करता है। गर्म पानी पीने से आपकी जो बलगम है वो जल्दी ठीक होगी। खांसी में भी आपको आराम देखने को मिलेगा। इसके अलावा आप खांसी में नमक और पानी से गरारे कर सकते हैं, इससे भी बहुत हद तक आराम मिलेगा। अतिरिक्त कफ से छुटकारा पाने के लिए आपको अधिक इलायची, प्याज, अनानास, अदरक, लहसुन और मिर्च डाली जैसी चीज़ों का खान पान में सेवन करना चाहिए। इससे बलगम और ज़्यादा पतला होता है और आपको जो उसके साथ साथ सेहतमंद चीज़ों का भी उपयोग करना चाहिए। तो ये थी आज की हमारी छोटी सी इम्पोर्टेंट वीडियो। आशा करता हूँ वीडियो आपके लिए हेल्पफुल थी। ऐसी इंपॉर्टेंट वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।